Today we are going to start HTML. In our previous video, I have explained that what is HTML and how we can use it. I have explained the concept of tag, attributes, and basic structure of HTML document. Now today we are going to start creating an HTML document. I'm going to give you a practical way by which we can create HTML document. So first of all, you have to open Notepad, press Windows key and R together. This will open one dialog box. In run dialog box, type Notepad and press OK button. Notepad will be opened. Now first of all, while creating HTML document, you have to think about one basic concept, that is all HTML elements must be contained inside HTML tag. So first of all, we need to write HTML, and then HTML tag is container element. In previous video, I have explained the difference between container element and empty element. Container element are those elements which have both on and off tag, and empty element are those elements which have only on tag. They do not require off tag. So HTML is container element. So for our simplicity and for remembering all these tags and not to make any mistake, if we are creating an on tag, so at that time we must close it by writing backslash in front of the tag. So I am writing HTML. Now moving forward, every HTML element contains two parts, that is header part and body part. So first of all, to create head part, we come inside HTML open and HTML close tag and then press tab key. जो कर्सर है आप देखें थोड़ा सा इधर शिफ्ट हो गया. Now write head followed by close tag, then body, and then close tag. Now you can see head open and head close. This is first part, and body open and body close, this is second part. Now come after head and press enter key and then tab key twice. Then here comes title and title close. आप लोग देख रहे होंगे जिस तरीके से मैं टैग बना रहा हूँ, उस पर थोड़ा ध्यान आपको देना ये है कि जो भी आप टैग ओपन करते जाएँ उसको वहीं क्लोज करते जाएँ. इससे क्या होगा कि आपको याद करने में ये आसानी होगी कि आपने जो टैग ओपन किया है उसको आपने वहीं पे क्लोज़ कर दिया. नहीं तो कभी कभी ऐसा होता है आपने टैग ओपन किया, क्लोज़ नहीं किया और वो छूट जाता है, तो आगे चल के हमारे प्रोग्राम में एरर आता है. एंटर की प्रेस किया हमने एंड नाउ टाइप द टाइटल ऑफ द प्रोग्राम, दैट मीन्स आई एम टाइपिंग दिस इज द फर्स्ट HTML प्रोग्राम. बिटवीन द बॉडी टैग हियर वी कम एंड देन आई एम गोइंग टू टाइप फर्स्ट HTML पेज design to use the
स्पेस स्ट्रक्चर you can write anything in between the body tag I'm just writing this one to just make it clear for you that means this is not a very general program here we are just creating this program to understand how html programs are created to yahan pe humne ye html ka program bana liya अब इसके बाद हम क्या करेंगे इसको हमें सेव करना होगा तो सेव करने के लिए हम कंट्रोल एस भी प्रेस कर सकते हैं या हम फाइल टैब में जा सकते हैं फाइल टैब के थ्रू अगर हम जाएं फाइल में जाएंगे सेव एस करेंगे और यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स आ गया अब इस डायलॉग बॉक्स में हम लोकेशन सेलेक्ट करेंगे तो लोकेशन डेस्कटॉप है यहाँ दिखता है छोड़ देते हैं यहीं पर डेस्कटॉप पर ही प्रयास ये करें कि हम एक फोल्डर बना लें जिससे हमें आसानी हो इसको एक्सेस करने के लिए तो राइट क्लिक किया न्यू में गए और फोल्डर हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया और यहाँ पे नाम हमने लिख दिया HTML प्रोग्राम्स अब जितने भी प्रोग्राम बनाएंगे हम इसके अंदर ही सेव करते जाएंगे इसको ओपन कर दिया और यहाँ पे नाम हमने दे दिया देखो यहाँ नाम के दो पार्ट होंगे पहला डॉट से पहले और दूसरा डॉट के बाद तो हमने यहाँ पे दे दिया फर्स्ट फ्रॉग डॉट और डॉट लगा के हम लिखना है HTML और देन सेव कर दें फाइल हमारी सेव हो गई अब हम चलते हैं वहाँ पे उस लोकेशन पे जहाँ पे हमारी फाइल सेव हुई है ये है HTML प्रोग्राम नाम का फोल्डर ओपन किया हमने ये आ गया फर्स्ट प्रॉग ये इंटरनेट एक्सप्लोरर फाइल में ओपन हो रही है हम इसको क्रोम में ओपन अगर करना चाहते हैं या किसी और ब्राउज़र में तो ओपन विद जाएंगे यहाँ से गूगल क्रोम भी सेलेक्ट कर सकते हैं चूज अनदर ऐप हमने किया यहाँ पे और यहाँ जाके हमने गूगल क्रोम को सेलेक्ट किया और ऑलवेज यूज दिस ऐप हमने टिक कर दिया एंड ओपन ओके बटन प्रेस अब ये प्रोग्राम हमारा गूगल क्रोम में ओपन भी हो जाएगा आगे से हमें ये काम भी करना होगा अब देखिए ये प्रोग्राम हमारा रन होके यहाँ पे आ रहा है और ये इसकी टाइटल बार है टाइटल बार में आ रहा है दिस इज़ द फर्स्ट HTML प्रोग्राम और ये जो पार्ट होता है जो विंडो का पार्ट इसमें जो बॉडी के अंदर हमने वैल्यूज़ रखी थी वो यहाँ पर लिख के आ रही है तो ये हमारा प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन सक्सेसफुल रहा टाइटल टाइटल बार में आ गई और जो कंटेंट है वो बॉडी टैग के अंदर आ गया अब हम आगे मूव करते हैं टॉपिक वाइज दीज टॉपिक्स आर ऑलरेडी कवर्ड सो आई एम स्किपिंग दीज टॉपिक्स हेड बॉडी सेक्शन टाइटल एट्सेट्रा नाउ Here comes the next topic, guidelines for writing HTML code. Each HTML tag consists of a tag name sometimes followed by an optional list of attributes, all enclosed in angle brackets. Attributes provide more information about HTML element. Attributes are present in name value pairs. Tag name should not contain spaces. And container tag should always be closed because an unclosed tag can lead to undesired result. जैसे मैं एक एक करके आपको समझाने की कोशिश करता हूँ इस प्रोग्राम के अंदर अगर हम आएँ और यहाँ पे देखिए हमने प्रोग्राम बनाया था इसमें हम टाइटल जो टैग थी इसको हम यहाँ से हटा देते इसको क्लोज नहीं किया है हमने सेव कर लिया और हम अपने प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने की कोशिश करें देखिए कंटेंट यहाँ से गायब हो गया आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारा जो प्रोग्राम है वो अब एरर दे रहा है यहाँ पे जो रिज़ल्ट था डिज़ायर्ड रिज़ल्ट था वो हमें नहीं मिल रहा है हमने चेंज क्या किया है अपने प्रोग्राम में हमने टाइटल को ओपन तो किया है लेकिन टाइटल को क्लोज नहीं किया है और उसके कारण हम यहाँ देख रहे हैं कि हमारे प्रोग्राम में एरर्स आने लगे फिर हम उस टाइटल को यहाँ पर लगा देते हैं उसको सेव करते हैं
यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं, F5 प्रेस करके आप देखें कि हमारा जो प्रोग्राम है वो फिर प्रॉपरली रन करने लगा। दूसरी बात है एट्रीब्यूट्स की, तो एट्रीब्यूट के बारे में मैंने प्रीवियस क्लास में कुछ बताया था आपको, फिर से मैं बताता हूँ। एट्रीब्यूट्स हमेशा ओपनिंग टैग के अंदर रखे जाते हैं, एंड टैग के अंदर, ऑफ टैग के अंदर एट्रीब्यूट्स को हम नहीं प्लेस कर सकते, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है, एट्रीब्यूट हमेशा स्पेस देने के बाद दिए जाते हैं। जैसे बॉडी टैग के अंदर हम लगा रहे हैं बॉडी, फिर स्पेस दिया, अब यहाँ पे हम एट्रीब्यूट का नाम देंगे। एट्रीब्यूट हमेशा पेयर्स में आते हैं, मैक्सिमम एट्रीब्यूट्स कम्स इन पेयर्स, एट्रीब्यूट नेम इज इक्वल्स टू देन वैल्यू। तो बॉडी टैग के जो एट्रीब्यूट्स हैं मैं बोल दे रहा हूँ, उसको आप कहीं नोट करके रख लीजिए, वैसे ये आगे आगे टॉपिक्स में आएगा, मैं यहाँ लिख भी देता हूँ। पहला एट्रीब्यूट है बीजी कलर, यहाँ पे कलर की स्पेलिंग आपको याद रखनी है, COLOUR नहीं COLOR होगा। दूसरा एट्रीब्यूट होता है टेक्स्ट, तीसरा एट्रीब्यूट होता है बैकग्राउंड, और बाकी मार्जिन एट्रीब्यूट होते हैं लेफ्ट मार्जिन, राइट मार्जिन, टॉप मार्जिन, बॉटम मार्जिन, ये सब आप आगे देखेंगे। फिर मैं इसे यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ, बीजी कलर टेक्स्ट ऑन बैकग्राउंड को, अब एक एक करके इसके बारे में हम यहाँ पे देखते भी जाएंगे। तो बॉडी टैग के अंदर हम आए, मैं थोड़ी सी फॉन्ट साइज बढ़ा दे रहा हूँ, अगर आप लोगों को मोबाइल फ़ोन्स में देखने में इसको प्रॉब्लम हो रही हो तो उसके लिए मैं यहाँ पे फॉन्ट साइज इंक्रीज कर रहा हूँ। फॉन्ट साइज इंक्रीज करने के लिए फॉर्मेट में जाते हैं, और यहाँ से हमने फॉन्ट साइज 20 सेलेक्ट कर दिया, आई थिंक इट इज़ नाउ अंडरस्टैंडेबल एंड विजिबल। तो बॉडी टैग के अंदर हम आते हैं, स्पेस दिया है, यहाँ पे हम लिखेंगे बीजी कलर इज इक्वल्स टू डबल कोट्स, और यहाँ पे हमने दे दिया रेड, डबल कोट्स में रेड, सेव करते हैं। प्रोग्राम में आए, F5 प्रेस करेंगे, रिफ्रेश करेंगे, जो रिजल्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए इसका जो बैकग्राउंड है अब वो रेड कलर का हो गया, इसके जगह पे अगर हमने यहाँ पे रेड की जगह पे ऑलिव हमने यूज़ किया हुआ है ऑलिव, तो जो कलर है अब वो ऑलिव हो गया। अगर हम यहाँ पे कोई और कलर देंगे, जैसे हमने यहाँ पे पर्पल किया, कलर है वो पर्पल हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दूसरी चीज़ की अगर बात करें कि अच्छा, इससे पहले जो हम यहाँ कलर का नाम दे रहे हैं इसके जगह पे हम हेक्साडेसिमल RGB कलर कोड भी यूज़ कर सकते हैं। हेक्साडेसिमल RGB कलर कोड, यहाँ पे देखो तीन बेसिक कलर्स होते हैं अगर हम बात करें, रेड, ग्रीन और ब्लू, और हर एक कलर को दो डिजिट के हेक्साडेसिमल कोड से रिप्रेजेंट किया जाता है। हेक्साडेसिमल कोड्स स्टार्ट होते हैं 0 से, 0, 1, 2 और एंड सो ऑन टू 15, जहाँ पे 10 को रिप्रेजेंट किया जाता है A से, 11 को B से, ऐसे ही 15 को हम रिप्रेजेंट करेंगे F से। अब देखो तीन कलर होते हैं यहाँ पे, रेड, ग्रीन, ब्लू। अगर हमें रेड केवल रखना है, ग्रीन और ब्लू नहीं रखना है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे FF, मतलब F 15 को रिप्रेजेंट कर रहा है तो इसकी इंटेंसिटी फुल है। फिर उसके बाद ग्रीन के लिए 0-0 और ब्लू के लिए 0-0, तो ये रेड हो जाएगा। अगर हमने लिखा 0-0 FF 0-0, ये ग्रीन हो जाएगा, क्योंकि रेड के समय 0 रखा, ब्लू के समय 0 रखा, ग्रीन में FF कर दिया, और फिर ब्लू में 0-0 FF हमने कर दिया, ठीक है। अब इसको हम यूज़ करके आपको दिखाते हैं जिससे आपको क्लियर हो जाए, और मैं ये नहीं चाहता हूँ कि आप लोग फिर इसी पे क्वेश्चन मुझसे पूछें। मैं ये चाहूँगा कि आप इस चीज़ को मेमोराइज़ करें, नोट करें और उसे प्रैक्टिकली करके देखें जिससे आपको क्लियर हो जाए कि ये किस तरीके से काम करता है। तो ऐसा 0-0 हमने किया तो रेड, ग्रीन, ब्लू होता है, दो जो डिजिट है वो एफ, जो दो एफ है वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं कलर को, और बाकी सब 0-0 हैं, रेड कलर यहाँ आएगा।
सेव करते हैं। देखिए रेड कलर आ गया। अब यहाँ पे हमने क्या किया कि 00FF00 कर लिया। अब यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, देखो ग्रीन हो गया। और यहाँ से 00 हटा के इधर हमने 00 प्लेस कर दिया, सेव किया, यहाँ रन कराया। अब देखिए ये ब्लू कलर हो गया। तो आप देख सकते हैं FF00 रेड होगा, 00FF00 ग्रीन होगा और 00FF ये ब्लू होगा। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा और भी चेंज कर सकते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे FF की जगह पे हमने दे दिया 55, क्योंकि जो वैल्यू है वो 0 से लेके F तक रेंज कर रही है, हमने 55 दे दिया। अब यहाँ पे आप देखेंगे अगर मैं रिफ्रेश करूँ तो देखिए जो ब्लू कलर है वो दूसरे शेड में चला गया। अगर हम यहाँ पे 55 रखे हैं और यहाँ पे हमने FF कर दिया, मतलब रेड की इंटेंसिटी हमने फुल कर दी और ब्लू की इंटेंसिटी भी हल्की सी हमने यहाँ पे दे दी। अब आप देखो कि ये कलर आ रहा है। रेदर अगर हम यहाँ पे 00 रखे रहते तो उस केस में आप कलर देखते प्योर रेड आता। अगर हमने यहाँ पे इसकी इंटेंसिटी मान लो अब 88 कर दी, देखिए दूसरा कलर शेड हमारा जनरेट हो जा रहा है। अगर हम इसको फुल कर दें, मतलब रेड भी फुल और ब्लू भी फुल, तो आप देखो ये कलर जनरेट हो गया, पिंक कलर आ गया। ठीक है, ऐसे ही हम कलर्स को मिक्स करके भी जनरेट कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे दे दिया 88 22 F, ये आप अपने अनुसार सोचो, इसका कोई मतलब ये समझ लो कि कोई रूल नहीं है। आप अपने अनुसार कलर्स जनरेट कर सकते हो। जैसे कैनवास में पेंट करते समय आप कई सारे कलर मिक्स करके नए कलर जनरेट करते हो, वैसे ही आप यहाँ कर सकते हो। कलर इस तरीके से आ रहा है। और अगर हम यहाँ पे FF के जगह पे यहाँ पे भी 88 दे दें तो आप देख सकते हैं कलर कुछ और आएगा। हाँ, एक चीज़ और ध्यान वाली है कि यहाँ पे अगर हम पूरा FF पूरा का पूरा रेड भी फुल, ग्रीन भी फुल, ब्लू भी फुल, अगर इस तरीके से हम यहाँ पे यूज़ करें, सेव किया, रन कराएंगे तो प्योर वाइट हो जाएगा, मतलब इसका कोई इफेक्ट नहीं होगा। और अगर हम यहाँ पे 00000 अगर हम दे दें, मतलब एब्सेंस ऑफ कलर, मतलब ना तो रेड ना तो ग्रीन ना तो ब्लू, तो ऐसे केस में हमें प्योर ब्लैक मिलेगा, तो ये हमें यूज़ नहीं करना है। ठीक है, अब यहाँ पे या तो हम RGB कलर कोड यूज़ करेंगे या हम कलर का नाम यूज़ करेंगे। तो मैं यहाँ पे पिंक अब नाम यूज़ कर ले रहा हूँ। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पिंक कलर आ रहा है। तो जो आपको तरीका आसान लगता है वो तरीका आप यूज़ कर सकते हैं। बस याद रखिएगा एट्रीब्यूट हमेशा पेयर में आते हैं, एट्रीब्यूट का नाम फिर इक्वल टू और डबल कोट्स में उसकी वैल्यू। अब इसके आगे हम यहाँ पे बढ़ते हैं, हमने यहाँ पे स्पेस दिया। अब दूसरा एट्रीब्यूट हमें लिखना है तो यहाँ पे हम दूसरा एट्रीब्यूट भी डाल देंगे, टेक्स्ट। टेक्स्ट एट्रीब्यूट यूज़ किया जाता है टेक्स्ट के कलर को चेंज करने के लिए। और यहाँ पे हमने मान लो दे दिया 3, इसकी जगह पे भी हम RGB कलर कोड यूज़ कर सकते हैं। इसको हम सेव कर रहे हैं, बैक किया, रन कराते हैं। देखिएगा ये जो टेक्स्ट था ये कलर इसका ग्रीन है। ठीक है, तो ये एट्रीब्यूट्स होती हैं। एट्रीब्यूट हमेशा वैल्यू पेयर्स में आते हैं और एट्रीब्यूट ऑन टैग में रहेंगे और सेपरेट करने के लिए हम स्पेस का यूज़ कर सकते हैं। फिर हम चलते हैं अपने PDF फाइल पे। कॉमन HTML कंटेनर एलिमेंट, पहला जो कंटेनर एलिमेंट यहाँ आता है वो है हेडिंग टैग। हेडिंग टैग, अब देखो हेडिंग और हेड दोनों डिफरेंट चीज़ है। हेड पार्ट होता है, हेड सेक्शन होता है आपके HTML एलिमेंट का, और वहाँ पे हम HEAD यूज़ करते हैं और उसमें हम टाइटल डालते हैं, टाइटल टैग डालते हैं। और हेडिंग टैग हेडिंग मार्क करने के लिए यूज़ की जाती है और जनरली ये H1 से H6 तक आती है, जहाँ पे H1 क्रिएट्स द बिगेस्ट हेडिंग एंड H6 क्रिएट स्मॉलेस्ट हेडिंग। जैसे एग्जांपल मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ कि हमने पिंक ही ले लिया और इसी में हम थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करते हुए आगे बढ़ते रहेंगे। ये हमने यहाँ से डिलीट कर दिया। अब यहाँ पे हम हेडिंग देना चाहते हैं तो हमने दिया H1 कंप्यूटर और हमने यहाँ पे आके H1 को क्लोज कर दिया। लेकिन ये सही तरीका नहीं है हेडिंग बनाने का या जो भी टैग यूज़ करने का। यहाँ पे आए, इसको थोड़ा सा शिफ्ट कर दिया, इससे देखो क्या हो रहा है। ये हेड है, H1
हेड यहाँ क्लोज है, बीच में इसके ये दिख रहा है कि ये टाइटल, टाइटल क्या है, हेड के अंदर कंटेंट है। ऐसे ही बॉडी के अंदर हमने एच वन लिखा तो थोड़ा सा शिफ्ट कर लिया, अब यहाँ पे आए और इसको हमने एच वन को यहाँ पे क्लोज कर दिया, एच वन क्लोज। इसके बीच में आते हैं, टैब दे के यहाँ पे दे दिया कंप्यूटर। इससे एक फ़ायदा ये है कि ये थोड़ा सा अट्रैक्टिव दिखेगा, और दूसरा कि कोड में एरर चेक करना भी इजी हो जाएगा। अब यहाँ पे हमने कंप्यूटर की डेफिनेशन लिख दी, कंप्यूटर इज अ इलेक्ट्रॉनिक मशीन दैट कैन परफॉर्म एंड लॉजिकल ऑपरेशन। और भी आप लिख सकते हैं, बस मैं थोड़ा सा यहाँ लिखता हूँ, सेव किया, यहाँ पे आते हैं, रन कराएं। देखिए ये जो कंप्यूटर हमने लिखा हुआ है इसकी जो साइज़ है ये बड़ी है, और ये जो सिंपल टेक्स्ट है इसकी साइज छोटी है। ये H1 हेडिंग का यूज़ करके डिफाइन किया गया है। अब जैसे H1 टैग हमने यूज़ किया, इसमें भी बहुत सारे एट्रीब्यूट होते हैं। जैसे इसमें एक एट्रीब्यूट होता है अलाइन, ALIGN, अलाइन इज इक्वल्स टू, अगर हम यहाँ पे दे दें सेंटर और इसको हम फिर रिफ्रेश करके देखें तो देखो ये हेडिंग सेंटर में आ गई। ये भी आप कर सकते हैं, ये भी आप धीरे धीरे पढ़ेंगे तो ये चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। अब देखिए H1 से हमने एक बड़ा हेडिंग क्रिएट किया, अब अगर हम यहाँ पे H2 यूज़ करें और सेम वही तरीका यूज़ करें, H2 को क्लोज कर दिया और यहाँ पे भी हमने कंप्यूटर लिख दिया जिससे आपको कंपेयर करने में आसानी हो। अब देखिए ये जो कंप्यूटर लिखा हुआ है और ये जो कंप्यूटर लिखा हुआ है इसकी साइज़ में आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, ये H1 हेडिंग है और ये H2 हेडिंग है, इसकी साइज़ थोड़ी कम हो गई। ऐसे ही अगर हम H3 यहाँ यूज़ करते या मान लो H4 यूज़ करें तो आप देखोगे कि इसकी साइज़ और छोटी हो जाएगी, और H6 आप यूज़ करेंगे तो उसकी साइज़ और छोटी हो जाएगी। तो इस तरीके से आप हेडिंग का यूटिलाइजेशन कर सकते हो एज पर योर विश। तो हेडिंग टैग आर यूज टू क्रिएट हेडिंग्स, एंड इफ यू यूज एच वन इट विल क्रिएट बिगेस्ट हेडिंग, देन एच टू, देन एच थ्री एंड सो ऑन टू एच सिक्स। एच सिक्स सबसे स्मॉलेस्ट हेडिंग क्रिएट करता है और उसका जनरली हम बहुत ही कम यूज करते हैं। नाउ तो हेडिंग टैग आर यूज टू डिफाइन द डिफरेंट हेडिंग लेवल्स इन HTML डॉक्यूमेंट, दीज आर यूज टू एम्फसाइज द टेक्स्ट, दे आर सिक्स हेडिंग लेवल एच वन टू एच सिक्स। इसका यूज़ मैंने आप लोगों को बता दिया, यहाँ पे एक प्रोग्राम बना हुआ है। मैं ये चाहूँगा कि आप लोग अपने कंप्यूटर में इस प्रोग्राम को बनाएं और फिर रन कराएं। जिनके पास कंप्यूटर नहीं है वो भी अपने मोबाइल फ़ोन में भी इसे किसी भी एडिटर में टाइप करके उसको सेव कर सकते हैं HTML एक्सटेंशन से, और फिर अगर उसको आप अपने मोबाइल में यूसी ब्राउज़र में या आप क्रोम में किसी में भी रन कराओगे तो भी आपको इफ़ेक्ट दिखेगा। मतलब इसके लिए आपको ज़रूरी नहीं है कि आपके पास लैपटॉप होना चाहिए, बस दिक्कत यही है कि अगर आप लैपटॉप नहीं यूज़ कर रहे हो, डेस्कटॉप नहीं यूज़ कर रहे हो तो टाइपिंग में थोड़ी प्रॉब्लम आपको हो सकती है, क्योंकि जो मोबाइल के कीपैड होते हैं उसमें ये प्रोग्राम्स टाइप करना थोड़ा सा टफ होता है। आगे मूव करते हैं, अगला है हमारा पी टैग। पी टैग यूज को बोलते हैं हम पैराग्राफ टैग। तो पैराग्राफ टैग्स तब यूज़ किए जाते हैं जब हमें लॉन्ग पैराग्राफ्स लिखने हो और एक पैराग्राफ को दूसरे पैराग्राफ से डिफरेंशिएट कराना हो। तो पैराग्राफ टैग का यूज़ करते हैं हम एक्चुअली दो पार्ट्स को डिफरेंशिएट करने के लिए। अब यहाँ पे पैराग्राफ का भी हम आपको यूज़ दिखा दें। तो इट कम्स हियर नाउ। अब हेडिंग यहाँ पे हमने डिफाइन कर ली है, अब यहाँ पे हम कुछ पैराग्राफ्स लिखेंगे, और पैराग्राफ लिखने के लिए टाइम आई डोंट वांट टू गिव टू मच टाइम, फॉर सिंप्लिसिटी आई एम जस्ट ट्राइंग टू कॉपी सम पार्ट हियर बट इट इज़ नॉट एडिटेबल, आई एम गोइंग टू पेस्ट सम पार्ट।
मैंने यहाँ पे कुछ लाइंस यहाँ पे टाइप कर दी है और ये HTML के बारे में है, और मैं यहाँ पे इसका हेडिंग चेंज करके कर दे रहा हूँ HTML। अब इसे सेव करते हैं और फिर रन करा के देखते हैं। रन कराने के लिए मुझे फिर अगेन वहाँ जाना होगा क्योंकि ब्राउज़र आई थिंक इज क्लोज, नो ब्राउज़र इज ओपन। यहीं से मैंने कंटेंट लिया फॉर फास्टर प्रोसेसिंग। नाउ यू कैन सी आई हैव रिटन फ्यू लाइंस बट दोज लाइंस आर कमिंग, सारी लाइंस एक साथ आ रही हैं, बट आई वॉन्ट दैट कि लाइंस आर सेपरेटेड इन डिफरेंट पैराग्राफ्स। तो वॉट वी कैन डू नाउ, वी कैन कम हियर एंड देन आई एम राइटिंग टी टैग हियर टी इन फ्रंट ऑफ द फर्स्ट लाइन। फिर उसके बाद हम वहाँ तक जाएंगे जहाँ पे हमें इस लाइन को एंड करना है या इस पैराग्राफ को एंड करना है। बहुत लंबा यहाँ पे एक लाइन है, उसके बाद यहाँ पे हम आके पैराग्राफ को एंड करने के लिए स्लैश पी लिख देते हैं। उसको सेव किया, यहाँ पे आए। नाउ यू कैन सी दीज टू लाइन्स डिफाइंस द फर्स्ट पैराग्राफ। देन आफ्टर वी कम टू द नेक्स्ट लाइन एंड हियर आई एम राइटिंग पी, और फिर इस लाइन के एंड में हमको पी को क्लोज करना है। तो नाउ स्लैश पी, सेव। दिस इज आवर सेकेंड पैराग्राफ एंड देन अगेन पी ओपन, और फिर जहाँ तक हमें रखना है वहाँ तक हमने रख लिया, और क्लोज पी। दिस इज आवर थर्ड पैराग्राफ। यू कैन सी दीज आर द थ्री पैराग्राफ्स। अब ये जो इफेक्ट हमने यहाँ पे अचीव किया है, ये इफेक्ट हम BR टैग का यूज़ करके भी कर सकते हैं। BR टैग लाइन ब्रेक करने के लिए यूज़ किया जाता है, उसके यूज़ से भी हम ये सेम इफेक्ट अचीव कर सकते हैं। लेकिन इफ़ वी पार्टीशन ऑल द टेक्स्ट ऑफ आर बॉडी एलिमेंट विद इन डिफरेंट पैराग्राफ्स, तो उसका फ़ायदा ये है कि हम उसको अलाइन कर सकते हैं। हम उसके साथ कोई भी टेक्स्ट ट्रांसफॉर्मेशंस करना चाहें तो वो हम आसानी से कर सकते हैं। जैसा मैं अगर आपको यहाँ पे दिखाऊँ कि फर्स्ट जो पी टैग है इसमें एक अलाइन एट्रीब्यूट होता है, तो आई एम राइटिंग अलाइन ALIGN इज इक्वल्स टू, यहाँ पे हमने दे दिया सेंटर। दूसरे पी टैग में हमने यहाँ पे दे दिया अलाइन इज इक्वल्स टू राइट, और तीसरे पी टैग में हमने यहाँ दे दिया अलाइन इज इक्वल्स टू डबल कोट्स लेफ्ट। देखो लेफ्ट अलाइनमेंट यूज़ करना ऑप्शनल है, ये बाय डिफ़ॉल्ट अगर हम कुछ नहीं अलाइन करें, अलाइन एट्रीब्यूट का यूज़ ना करें तो भी ये लेफ्ट अलाइन ही होता है। अगर हम यहाँ पे आके इसे रिफ्रेश करें तो आप देखिए पहला जो पैराग्राफ हो गया वो लेफ्ट अलाइन हो गया, दूसरा पैराग्राफ राइट अलाइन हो गया, और तीसरा हमारा एज इट इज़ है लेफ्ट अलाइन हो गया। तो देखिए ये तरीका यूज़ कर सकते हैं हम अपने एस्टिमेट डॉक्यूमेंट को पैराग्राफ्स में अरेंज करने का। तो जैसे हमने एक पूरे डॉक्यूमेंट को अगर तीन पैराग्राफ में बांट दिया तो उसको एक एक पैराग्राफ को अलग अलग मैनेज करना इज ईजी फॉर अस। तो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो। इन नेक्स्ट वीडियो वी शैल बी टॉकिंग अबाउट अदर HTML एलिमेंट्स। थैंक यू।